বাংলাদেশ এখন আর আগের বাংলাদেশ নয় দেশের অভ্যন্তরে চলছে রাজনৈতিক পালাবদল শেখ হাসিনার পতনের পর অন্তর্বর্তী সরকারের হাল ধরেছেন একজন অর্থনীতিবিদ কিন্তু তার মগজে জমে আছে কৌশলের জাল চীন ও তুরস্কের সঙ্গে যৌথভাবে ড্রোন তৈরি সামরিক সফটওয়্যার এবং কৃত্রিম বুদ্ধিমত্তা ভিত্তিক ইউএভি প্রযুক্তি নিয়ে এগিয়ে আসা সবই প্রফেসর ইউনুসের ছকে সাজানো প্রফেসর মোহাম্মদ মাস্টার প্ল্যান সামনে আগে और अगर ये मास्टर प्लान में यूनस सरकार कामयाब हो जाती है तो फिर हमारा जो वेस्ट बंगाल और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स वो नहीं बच पाएंगी ये जो मास्टर प्लान है इसका जो हिस्सा है वो चाइना भी है वो तुर्की भी है और इस मास्टर प्लान के अंदर किस तरह से बांग्लादेश की जो आर्मी है मिलिट्री है उसको पावरफुल बनाना है सलाम वालेकुम दोस्तों एहसान खान आर अपना एहसान खान यूट्यूब चैनल आशा को रही अपना आज दोस्तों रिपब्लिक वर्ल्ड एक डिजिटल प्रिंट मीडिया है हिंदुस्तान का उसकी एक रिपोर्ट है बांग्लादेशी मीडिया इसको रिपोर्ट कर रहा है वो कह रहा है कि देखें उन्होंने ये खबर दी है एक रिपोर्ट सामने आई है कि जो मास्टर प्लान है वो प्रोफेसर मोहम्मद यूनस का सामने आया है वो अपने मास्टर प्लान में क्या चाहते हैं वो कह रहे हैं कि उसका जो हिस्सा है उनके मास्टर प्लान का वो चाइना भी है वो टर्की भी है और वो किस तरह से अपनी आर्मी को मिलिट्री को बहुत ही मजबूत ताकतवर पावरफुल बनाना चाहते हैं इस खत्ते की और बांग्लादेश की मिलिट्री ड्रोन आपने देखा कुछ दिन पहले एक खबर आई थी कि बांग्लादेश ने एक ड्रोन बनाया मिलिट्री ने वो ड्रोन दुश्मन के ऊपर नजर भी रखता है उसके ऊपर अटैक भी कर सकता है फिर अब बांग्लादेश ने एक और इनिशिएटिव लिया एक डेवलप कर रहा है एक ऐसा ड्रोन जिसका नाम है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी ए अटैक ड्रोन और ये जो ड्रोन है दोस्तों ये दुश्मन के ऊपर धाग बैठा देगा और ये बांग्लादेश यानी इसके ऊपर जो पैसा है वो चाइना इन्वेस्ट कर रहा है और टर्की टेक्नोलॉजी शेयर कर अपने साइंटिस्ट भेज रहा है इंजीनियर भेज रहा है और बांग्लादेश के साथ मिलकर इसको बनाया जाएगा और फिर जब ये बनेगा तो फिर बांग्लादेश ना सिर्फ फाइनेंशियली यानी इकोनमी के मैदान में या फिर टेक्सटाइल के मैदान में दुनिया को एक्सपोर्ट करेगा दोस्तों बल्कि वो ड्रोन बनाएगा भी और दुनिया को एक्सपोर्ट भी करेगा जिस तरह से तर्की करता है तो मेरे ख्याल में जो प्रोफेसर मोहम्मद यूनस हैं वो चाहती हैं कि हमारा मुल्क ना सिर्फ मुआशी तौर पर या दूसरे सेक्टर्स में आगे निकले बड़े बल्कि मिलिट्री के तौर पर फजाइया के तौर पर एयरफोर्स के तौर पर भी एक बड़ा मुल्क बनकर सामने आए पहले ऐसा नहीं था शेख हसीना के दौर में बिल्कुल भी ऐसा नहीं था लेकिन अब एक नई सोच है एक नई अप्रोच है नई अटेंशन है एक नया इंटेंट है मेरे ख्याल में बांग्लादेश को ये जो सोच और अप्रोच है एक मुनफरिद यूनिक बना देगी आपका दोस्तों इसके बारे में क्या कहना है वो आपने कमेंट सेक्शन में बताना है लेकिन वीडियो क्लिप मेरे पास व्हाट्सएप आया मैंने कहा क्यों ना आपके साथ शेयर किया जाए आइए दोस्तों ये वीडियो देखेंगे फिर हम इसके ऊपर बात करेंगे जुड़े रहिएगा आखिर तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा फिर हम इसके ऊपर बात भी करेंगे थ्री टू वन एंड जो বেইলি রোডের সন্ধ্যা যেন ছিল কোনো অপরাধ জগতের প্রহরার রাত হলুদ বাতির ঝিমধরা আভা গলিপথে নীরব পদধ্বনি বাতাসে জমে থাকা অতৃপ্ততার গন্ধ ঢাকা যেন নিজেকে সংগরণ করে অপেক্ষা করছে এক অচেনা ঘটনার এই শহরের প্রাচীন কোনো ভবনের পেছনে একটি কক্ষে আলো জ্বলছে সবকিছু যখন নিভে যাচ্ছে তখনই একটি দেশ জেগে উঠছে প্রফেসর মোহাম্মদ ইউনুস বসে আছেন তার কার্যালয়ে টেবিলে ছড়ানো দক্ষিণ এশিয়ার মানচিত্র হাতের এক কোণে বাংলাদেশ ঠিক তার ওপরে বিশালাকার ভারত এই মানচিত্র তার কাছে কেবল ভৌগোলিক রূপরেখা নয় এ এক কৌশলগত যুদ্ধক্ষেত্র তার চোখে এখন মোদীর ভারত কেবল এক প্রতিবেশী নয় এক প্রতিযোগী আর বাংলাদেশ সে হয়ে উঠছে এক স্নায়ুযুদ্ধের নায়ক সতেরো এপ্রিল দুই ভারতের প্রভাবশালী সংবাদ মাধ্যম রিপাবলিক ওয়ার্ল্ড একটি প্রতিবেদনে দাবি করে বাংলাদেশের একটি উচ্চ পর্যায়ের সামরিক প্রতিনিধি দল গোপনে চীন সফর করেছে লক্ষ্য চীনের সর্বাধুনিক ড্রোন প্রযুক্তির সঙ্গে যৌথ উন্নয়ন এবং সামরিক প্রযুক্তি হস্তান্তরের চুক্তি এই সংবাদ ছড়িয়ে পড়তেই দিল্লির কূটনৈতিক অঙ্গনে পড়ে যায় রীতিমতো ভূকম্পন গত পনেরো বছরে ভারত বাংলাদেশের অর্থনীতিতে বিনিয়োগ করেছে সংযোগ প্রকল্প বিদ্যুৎ রপ্তানি অবকাঠামো উন্নয়ন কিন্তু এক জায়গায় চতুরভাবে হাত গুটিয়ে রেখেছে সামরিক সহযোগিতা মোদীর বিশ্বাস ছিল অর্থনৈতিকভাবে বাংলাদেশকে নির্ভরশীল করে রেখে সামরিক উচ্চাকাঙ্ক্ষা আটকে রাখা যাবে কিন্তু এই হিসাব মিলল না কারণ বাংলাদেশ এখন আর আগের বাংলাদেশ নয় দেশের অভ্যন্তরে চলছে রাজনৈতিক পালাবদল শেখ হাসিনার পতনের পর অন্তর্বর্তী সরকারের হাল ধরেছেন একজন অর্থনীতিবিদ কিন্তু তার মগজে জমে আছে কৌশলের দুরন্ত জাল চীন ও তুরস্কের সঙ্গে যৌথভাবে ড্রোন তৈরি সামরিক সফটওয়্যার এবং কৃত্রিম বুদ্ধিমত্তা ভিত্তিক ইউএভি প্রযুক্তি নিয়ে এগিয়ে আসা সবই প্রফেসর ইউনুসের ছকে সাজানো তার কাছে এটি শুধু প্রতিরক্ষা নয় এটি এক জাতির আত্মমর্যাদার প্রশ্ন বাংলাদেশ ইতোমধ্যে তুরস্ক থেকে বাইরাক্তার টিবি টু ড্রোন সংগ্রহ করেছে এই ড্রোন দক্ষিণ ককেশাস থেকে লিবিয়া পর্যন্ত বহু যুদ্ধে সফলতার ছাপ রেখেছে এখন তারা ভারতের সীমান্তে সক্রিয় কিন্তু এখানেই থেমে নেই রিপাবলিক ওয়ার্ল্ড রীতিমতো একশো দুই ডিগ্রি জড়িত বলছে চীনের সহায়তায় বাংলাদেশ নিজস্ব ড্রোন উৎপাদনে মনোযোগ দিয়েছে যার মধ্যে রয়েছে এআই নির্ভর স্বচালিত হামলা সক্ষম ড্রোন এই প্রযুক্তি দক্ষিণ ভারতের জন্য মহাবিপদ কারণ বাংলাদেশের এই আগ্রাসী প্রযুক্তিগত অর্জন এখন একটি শক্তিশালী ত্রিমাত্রিক চিত্র তৈরি করছে তুরস্কের কার্যকর বাস্তব যুদ্ধ প্রযুক্তি চীনের গভীর প্রকৌশল ও ঋণ সুবিধা এবং বাংলাদেশের ভূকৌশলগত অবস্থান চীনের সঙ্গে নো ফ্রিগেট রাডার সিস্টেম এবং ইউএভি প্রযুক্তির আদান প্রদান এখন বাংলাদেশের প্রতিরক্ষা নীতির কেন্দ্রস্থল রিপোর্ট রিপাবলিক জো ওয়ার্ল্ড হ্যাঁ উস্মে রিপোর্ট अगर बांग्लादेश के पास ये जो ए आई इंटेलिजेंस अटैक ड्रोन जो तुर्की और फिर चाइना के कॉपरेशन से ये बना रहा है बांग्लादेश वो कहता है अगर इसमें ये कामयाब हो जाता है तो याद रखें हमारे जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं या फिर हमारा जो वेस्ट बंगाल वाला जो हिस्सा है वो खतरे में पड़ जाएगा रोकना होगा हिंदुस्तान को इसको बांग्लादेश को ये हिंदुस्तान मीडिया की ये रिपोर्ट है दोस्तों जो मैंने आपके सामने रखी है कैसे अब बांग्लादेश देखें पहले ही जो हिंदुस्तान है बहुत ही ज्यादा तकलीफ में मुबतला है कि तुर्की पाकिस्तान का साथ क्यों दे रहा है और आजरबाईजान चाइना पाकिस्तान के साथ क्यों खड़े हुए हैं बंगलादेश पाकिस्तान के साथ क्यों स्टैंड ले चुका है तो ये उनके लिए बहुत ही ज्यादा तकलीफ है और अब देखें कि जो पाकिस्तान है वो भी अलहमद अपने बांग्लादेश के भाइयों के साथ खड़ा हुआ है अगर इंडिया ने कोई अग्रेशन दिखाने की कोशिश की तो पूरी कौम पूरा का पूरा जो पाकिस्तान है वो बांग्लादेश को अकेला तने तना नहीं छोड़ेगा इन तो मेरे ख्याल में बांग्लादेश अगर इस तरह के स्टेप्स ले रहा है तो ये बहुत खुशायद है ये बड़ी खुशी की बात है लेकिन जो इंडियन है उसके लिए ये मैं समझता हूं बिजलियां आसमानी जो बिजली नहीं होती जब बारिश होती है बादल आते हैं वो गिर जाती है इसी तरह ये इंडियन के ऊपर अंत भक्तों के ऊपर ये ये खबर ये न्यूज बिजली बनकर गिरी है दोस्तों आपका क्या कहना है इस वीडियो के बारे में बताइएगा कमेंट सेक्शन में मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज